गुड मॉर्निंग व्यूअर्स एंड लिसनर्स। आप इस वीडियो में देख रहे हैं ये एक मेडिसिनल प्लांट है जिसको सालम पंजा और डेक्टाइलोरहिज़ा हटागिरिया के नाम से जाना जाता है। और इस प्लांट का जो है वो सदियों से मेडिसिन के तौर पर यूज़ होता आ रहा है। तो ये जो प्लांट है ये काफ़ी बेनिफिशियल होता है ह्यूमन बॉडी के लिए, क्योंकि ये हमारे जो मेल रिप्रोडक्टिव हेल्थ और हमारे फिज़िकल स्ट्रेंथ और मसल रिकवरी और हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी काफ़ी अच्छा रहता है। और ये प्लांट जो है वो जनरली शेडी प्लेसेस में अच्छे से ग्रो होता है।